माशाल्लाह माशाल्लाह कहना आपका हक बनता है और खुर्शीद का भी हक बनता है। बद नज़रे से अल्लाह बचाए। तो आपका भाई आज दिखा रहा है 2 ब्रीडर लाजवाब और असली और नस्ली। खुर्शीद गोट फार्म मेहनत लगाता है आपके लिए और आपके लिए जानवर लेकर आता है, आपका शौक़ नया करता है। तो आप खुर्शीद को मेहनत नहीं देते। मेहनत क्या है? लाइक शेयर इस वीडियो को आपने आगे करना है। हर किस्म का आपको जानवर दिखाता हूँ और अच्छा दिखाता हूँ और नस्लें दिखाता हूँ और फार सेल के लिए मौजूद भी होते हैं और दस्तयाब भी होते हैं। 2 ब्रीडर गुलाबी प्योर राजनपुरी एक नंबर में, मुँह खीरे, उम्र 10 से 11 माह। नाम रखता हूँ, सिर्फ नाम रखना मेरा काम होता है, जानवर देखना आपका काम होता है। और पहला लें दूसरा लें, जो भाई सबसे पहले टोकन लगवाएगा कॉल करेगा तो बकरे उसको मिलेंगे। ब्रीडर टाइप के 2 ब्रीडर देखें, 2 लें 1 लें, आपकी मर्ज़ी। मुंह देख लें, यह मुंह खीरा, उम्र 10 से 11 माह, दुम बहुत बड़ा और डबल हड्डी में और नकोड़ा और झालर और चलता हुआ भी देख लें। लता कौल से माशाल्लाह नसीब वाला और किस्मत वाला लेगा। पावर सीक्वेंसिंग इसकी मजबूती देखें। पुरता वाले या छोड़े बकरे वेड़े करते, यह बहुत मजबूत, बहुत आला चीज़। यह देख सकते हैं आपके सामने है। यह माशाल्लाह बहुत दूर से इसलिए दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं, पसंद कर सकते हैं। यह आला चीज़ है। और दूसरा भी दिखाता हूँ। माशाल्लाह जैसे कह रहा था वैसी चीज़, असली चीज़, दूसरे नंबर वाला। देखते चलें तो आपने कहना है कौन सा बकरा अच्छा है, आपने कौन सा लेना है या दोनों लेने हैं। कान छोड़े सिंह, ये देखें, ठीक है ना प्यारे भाई। ये दूसरे नंबर वाला, इसकी उम्र 9 से 10 माह और उसकी उम्र थी 10 से 11 माह और इसकी उम्र है 9 से 10 माह। तो चीज़ें दोनों बहुत अच्छा और आला चीज़ और नस्ली चीज़, यह है मेरा काम और असूल। दूसरी साइड देखें और इसकी दुम देखें और इसको भी चला कर दिखाऊंगा, चलता हुआ भी देख लेना। यह इसकी अपनी खूबसूरती है, उसकी अपनी खूबसूरती थी, इसकी अपनी खूबसूरती है। दोनों मुँह खीरे हैं, ये भी मुँह खीरा है अमेरिका। ये देखें, ठीक है ना प्यारे भाई। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे। मेरे से जानवर लें ना लें वो किस्मत और नसीब की बात है। और मेरी मेहनत का सिला दिया करें। मेहनत क्या है? लाइक शेयर इस वीडियो को आगे आपने करना है, इसलिए तो अच्छा जानवर आता रहे, आपको मिलता रहे रोज़ाना की नई वीडियो। बेस्ट लाजवाब चीज़ रेट वाली वीडियो चलता हुआ देख लें, एंड में रेट भी बताऊंगा। लता खोल सिंह, ठीक है औरते वाले या छोड़े, ये भागता हुआ देख लें। तो दोस्तों के साथ वादा था, तो प्यारे भाई ये पहले वाला और जो ये लेगा तो मिलेगा आपको 1,10,000 रुपये में। और दूसरा आ रहा है वो देख लें, जैसे कदे छोड़े। और ये आ गया दूसरे वाला, ये मेरे भाई आपको मिलेगा 1,00,000 रुपये का।